साउंड क्या आता है मेरे भाई, उसके बाद आता है स्लो साउंड क्या, उसके बाद आता है डिस्टर्ब साउंड क्या, इसके बाद आता है सम टाइम ऑन एंड सम टाइम ऑफ। अब सर नो साउंड मतलब कुछ भी बजेगा। स्लो साउंड में क्या होता है सर, आवाज बिल्कुल क्या हो जाता है, कम। आपने ऐसे फॉल्ट देखे भी होंगे सर, कई बार आप लोग स्पीकर चेंज कर देते हो तो काम हो जाता है, उसके बाद नहीं होता तो कस्टमर को पकड़ा देते हैं सर। उसके बाद आता है डिस्टर्ब साउंड क्या, डिस्टर्ब साउंड क्या, जैसे घरघराहट, छनछनाहट, फनफनाहट ऐसा आवाज आता है ना। और उसके बाद आता है सम टाइम ऑन एंड सम टाइम ऑफ। ये आपने सुना है नहीं सुना है, कभी बज रहा है कभी नहीं बज। कई बार आपका लूज कनेक्शन होने की वजह से ऐसा होता है, कई बार आपके मोबाइल में प्रॉब्लम रहता है तो होता है। जितना भी फॉल्ट आ जाए सबसे पहले आपको लाइन चेक करना है, लाइन में आपको जीआर आना चाहिए, क्या प्लस क्या आना चाहिए, वोल्टेज। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है उसमें आपको चेक करना चाहिए कंपोनेंट, क्या कंपोनेंट आपका क्या नहीं होना चाहिए, शॉर्ट, या फिर क्या नहीं होना चाहिए, लीकेज, ठीक है ना। अब उसके बाद क्या देखना होता है सर, ये तीन चीज ही है सर।